सोचो अगर जानवर बोलने लगे। अफ्रीका में ग्रे पैरेट नाम का एक पैरेट है जो इंसानों की तरह बोल सकता है, वो भी वर्ड टू वर्ड। लेकिन मेरा दोस्त इंसानों की तरह सोच भी सकता है, इंसानों की तरह रह भी सकता है। अब तो पैरेट भी सोच रहा होगा, मैं इंसान क्यों नहीं हूँ। ये पैरेट अपनी इंटेलिजेंस की वजह से साइंटिस्ट का एक रिसर्च सब्जेक्ट भी है। नहीं भाई,